अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ के सुंबल विद पेट्स एंड नेट्स। और आज हम आपके लिए वीडियो लाए हैं। ये राजनपुरी नस्ल के बकरे हैं और हमारे दोस्त हैं गुलाम फरीद शल्फी साहब। ये हर साल बकरे पालते भी हैं और बेचते भी हैं। अभी ये बकरों को अपने को नेचुरल ग्रेजिंग करा रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त किस्म के बकरे हैं और हर साल तकरीबन 5 से 6 लाख रुपए तक ये सेल आउट करते हैं ये बकरे। ये देखिए बहुत ज़बरदस्त किस्म के बकरे। ये देखिए कमाल ब्रीड है इनकी राजनपुरी। और ये देखिए ये गुस्सा करता हुआ एक बकरा, शायद उसे माहौल पसंद नहीं आया हमारा। तो दोस्तों ये हर साल इन्वेस्ट करते हैं तकरीबन 1.5 से 2 लाख रुपए और फिर अर्न करते हैं इन बकरों से तकरीबन 5 से 6 लाख रुपए। और इनका तरीका वारदात इनको पालने का यही होता है। मोस्टली ये नेचुरल ग्रेजिंग करते हैं या फिर मुख्तलिफ दरख्तों के पत्ते जैसा कि बेरी हो गई, शरीं हो गया, और साथ में खजूर की गुठलियाँ भी इनको भिगो कर डालते हैं। ये मेन इनकी डाइट होती है और बाकी कोई ख़ास इन पर इन्वेस्ट नहीं करते। जस्ट यही चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं। अगर आप दोस्तों के पास इस तरह का कोई माहौल है तो आप भी इस तरह की रेयरिंग कर सकते हैं राजनपुरी गोट्स की। तो साथ में बकरियां भी उन्होंने रखी हुई हैं राजनपुरी नस्ल की। इनसे भी इनके बच्चे हासिल करते हैं और दूध हासिल करते हैं और कभी कभार गोश्त भी हासिल कर लेते हैं इनसे। तो 100% ऑर्गेनिक गोट फार्मिंग है इनकी। बहुत ज़बरदस्त और बहुत सेटिस्फाइड फार्मर हैं ये गोट फार्मिंग से। ये देखिए इनमें कुछ बीतल नस्ल के भी हैं और राजनपुरी नस्ल के। मोस्टली क्रॉस ब्रेड हैं और प्योर नहीं है। क्रॉस ब्रेड जो होते हैं वो मोस्टली ज़्यादा परफॉर्म करते हैं मिल्क प्रोडक्शन के हवाले से भी और मीट के हवाले से भी रिस्पांस अच्छा करते हैं। कोई भी खुराक इनको डाल दें तो ये नखरे बखरे बिल्कुल नहीं करते। कोई भी खुराक आ जाए तो वो खा लेते हैं। बाकी जो प्योर ब्रीड्स हैं वो उनके लिए थोड़ा सा यही इशू होता है कि वो सिलेक्टिव होते हैं खुराक के मामले में। तो इनका कोई ऐसा कोई इशू नहीं होता सिलेक्शन का। कोई भी चीज़ आए तो ये खा लेते होते हैं। ये देखिए मस्ती करते हुए, एक दूसरे से लड़ते हुए और नखरे करते हुए। साथ में कौवे भी एंजॉय कर रहे हैं। फ्रेंड्स, होप सो कि हमारी आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, बाय बाय।